हेलो हाय फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विशाल में। तो फ्रेंड्स आज हम एक हिमाचल प्रदेश में सरकारी जॉब के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स जो निकली हुई है उसकी वैकेंसीज। तो फ्रेंड्स अगर आप उसमें योग्यता मांगी गई है 10वीं पास, अगर फ्रेंड्स आप भी 10वीं पास हैं तो फ्रेंड्स इस फॉर्म को आप जरूर अप्लाई करें। और उसकी जो लास्ट डेट है वो है 30 मार्च। इससे पहले आपको आवेदन करना होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके और आप हिमाचल में निकलने वाली जो भी न्यू जॉब वैकेंसी हैं उनके फॉर्म जो है वो फिलअप कर सकें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो फ्रेंड्स ये जो पोस्ट निकली हुई हैं वो 26/2/2020 को निकली हुई हैं, ठीक है। एप्लीकेशन प्रो डिजायर्ड कैंडिडेट्स ऑन द प्रिसाइड परफॉर्मर आर इन्वाइटेड फॉर द फिलिंग अप 239 पोस्ट, ठीक है। इसमें फ्रेंड्स 239 पोस्ट हैं। एनिमल हस्बेंड्री अटेंडेंट यानी कि पीएन और एंड 1 पोस्ट चौकीदार, ठीक है। टू बी फिल्ड अगेंस्ट वैकेंट पोस्ट अवेलेबल एज वेज न्यूली ओपन डिजाइन आर अपग्रेड हॉस्पिटल्स इन डिपार्टमेंट ऑन डेली वेजेस बेसिस। तो फ्रेंड्स इसका जो आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑफलाइन ही भेजना होगा। तो फ्रेंड्स जो इसका वहाँ पे आप जो है वो एड्रेस लिखेंगे, वो लिखेंगे द एप्लीकेशन शुड, इसमें डिप्टी डायरेक्टर एनिमल हेल्थ ब्रीडिंग ऑफ कंसर्न डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, ऑन और बिफोर 30 मार्च, ठीक है फ्रेंड्स। तो 30 मार्च से आपको ये फॉर्म पहले भेजने हैं और 4 बजे से पहले। एंड द कैंडिडेट ट्राइबल एरियाज ऑफ हिमाचल प्रदेश, जो ट्राइबल एरिया वाले हैं उनके लिए 15 दिन जो है वो एक्स्ट्रा दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स जो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट हैं वो डिस्ट्रिक्ट वाइज ब्रेकअप पोस्ट एज पर अटैच्ड एनेक्स 8B, ठीक है फ्रेंड्स। असेंशियल क्वालिफिकेशन जो इन्होंने मांगी हुई हैं, जो आपकी मतलब कम से कम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, वो है शुड बी मैट्रिक पास और इट्स इक्वलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन। तो फ्रेंड्स आप 10वीं पास होने चाहिए। और नॉलेज ऑफ कस्टम्स मैनर्स एंड डायलेक्ट्स ऑफ हिमाचल प्रदेश आर स्टेबिलिटी अपॉइंटमेंट इन द पेक्यूलर कंडीशन प्रिवेलिंग इन द हिमाचल प्रदेश। और जो एज, इसमें जो एज लिमिट है वो मांगी गई है वो है 18 से 45 साल। और द अपर एज इज लिमिट इज द रिलैक्सेबल बाई 5 ईयर्स ऑफ कैंडिडेट। जो 5 ईयर का जो रिलैक्सेशन है वो एज में वो ST SC और OBC वालों को दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ठीक है। और जो आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग जहाँ आपकी जॉब लगी वो लगी हिमाचल प्रदेश के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो कम भी हो सकती हैं और ज़्यादा भी हो सकती हैं। फ्रेंड्स तब बात आती है जो फ्रेंड्स इसमें जो मोड ऑफ सिलेक्शन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसमें इन्होंने रखा हुआ है मेरिट ऑफ मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन दैट इज मैट्रिक पास शैल बी कैलकुलेटेड एज अंडर परसेंटेज ऑफ मार्क्स obtained in the 10th standard will be calculated out of 85 marks. For example, a candidate getting 50% marks in the metric standard will be given 42.5 marks, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें 85 में से जो फ्रेंड्स आपको ऐसे मार्क्स दिए जाएंगे। और अगर आप बैकवर्ड एरिया से हैं तो आपको 1 मार्क्स लगेगा और लैंडलेस फैमिली से हैं तो 2 मार्क्स लगेंगे। और नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट है टू द इफेक्ट ऑफ द नन ऑफ द फैमिली मेम्बर्स, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपके घर में कोई नॉन जॉब नहीं करता है तो उसके 2.5 मार्क्स लगेंगे। और अगर हियरिंग, अगर आपको कन वगैरह सुनाई देता है, ठीक है, तो उसके 1 मार्क है। NSS का 1 मार्क्स है। और BPL का जो है 2.5 मार्क्स है। और विदो और डिवोर्स, ठीक है, अगर किसी का डिवोर्स हुआ है और सिंगल वुमेन है तो उसको 1.5 मार्क्स लगेंगे। और सिंगल डॉटर ऑर्फेन, इनकी जो अनाथ है, उसका वो 1 मार्क्स लगेगा। और एक्सपीरियंस अप टू मैक्सिमम of 5 years in government semi government organization is related to the posting for 0.5 मार्क्स फॉर ईच कंप्लीटेड ईयर, यानी कि 2.5 मार्क्स जो है आपके लगेंगे। तो फ्रेंड्स अब बात आती है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो फ्रेंड्स जो है अटेस्टेड सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज ऑफ डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट यानी कि 10th का, और SC OBC सर्टिफिकेट बोनाफाइड हिमाचल प्रदेश, ठीक है। अ सर्टिफिकेट बिलोंगिंग टू द नोटिफाइड बैकवर्ड एरिया, तो बैकवर्ड एरिया का भी आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा। और लैंडलेस फैमिली का भी, और BPL का भी आपको चाहिए होगा, विडो का भी, डाइवोर्स का भी, डिजिट्यूड का भी, सिंगल वुमेन, ठीक है फ्रेंड्स। और सर्टिफिकेट ऑफ फेयरिंग हैंडीकैप्ड का भी आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा। और NSCC NSS और स्काउट एंड गाइड्स का है तो वो भी आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा। और सर्टिफिकेट ऑफ एक्सपीरियंस वो भी आपको चाहिए होगा, ठीक है। तो जनरल जो इन्होंने इंस्ट्रक्शन बताई हुई हैं तो वो आप यहाँ से इनको देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब जो है आपका ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म है, तो एप्लीकेशन यहाँ पे नेम लिखना है पहले, फिर फादर नेम, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर मेल और फीमेल जो है टिक करना है, परमानेंट होम एड्रेस लिखना है, कॉरस्पॉन्ड लिखना है फ्रेंड्स दोनों। अगर आपका जो कॉरस्पॉन्ड है वो आपका अगर आप जो कहीं और रहते हैं तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं परमानेंट और कॉरस्पॉन्ड में, ठीक है। और कैटेगरी आपको लिखनी है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखनी है, कैटेगरी लिखनी है, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे प्लेस और डेट, ठीक है। और इसको आपको जो है वो जो इसका स्पीड पोस्ट जो है वो उस एड्रेस पर करवा देना है, ठीक है फ्रेंड्स, जो आपको ऊपर दिया हुआ है, ठीक है। DC
ऑफिस ऑफ डिप्टी डायरेक्टर एनिमल हेल्थ एंड ब्रीडिंग। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर फ्रेंड्स आप भी इस जॉब के लिए एलिजिबल हो तो फ्रेंड्स आपको इसके लिए ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि आप हिमाचल प्रदेश में निकली कोई भी सरकारी जॉब हो उसकी जो ये अपडेट हो मिस ना कर पाएँ। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। धन्यवाद।